दोस्तों इस गेम को जीतने वालों को मिलेगी एक सोने की चेन। दोस्तों यहाँ पे नीचे रखे हुए बलून को फोड़ना होगा और कोई से बलून बचने नहीं चाहिए। ये गेम जितना आसान है इतना है भी नहीं। सबसे पहले इस लड़के की बारी आती है, लड़की हट जाती है। फिर इस लड़के की बारी आती है और ये लड़का सारे बलून फोड़ने की ट्राई करता है, बट ये लड़का भी हट जाता है। फिर इस लड़की की बारी आती है, लड़की भी सारे बलून फोड़ने की कोशिश करती है, बट ये लड़की भी कुछ ही बलून को फोड़ पाती है। दोस्तों अब देखना ये है कि कौन इस गेम को कंप्लीट कर देता है। दोस्तों आगे देखने से पहले दोस्तों आप पैसों ज्यादा अपनी माँ से प्यार करते हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। लास्ट में इस लड़की की बारी आती है और लड़की भी गेम को कंप्लीट नहीं कर पाती है।